ये एक स्मार्ट मदरबोर्ड है जिसका कि मॉडल नंबर आप देख सकते हैं VS.SP35851। इसका साउंड का जो ये वाला सर्किट है ये ख़राब हो गया था, तो हमने यहाँ से साउंड उठा करके और यहाँ से हमने वोल्टेज लिया 5 वोल्ट और उसके बाद यहाँ पर एक ये 5 वोल्ट वाला मॉड्यूल लगा दिया है। यहाँ से जो स्पीकर आउट हुए वो हमने सेम इसी में लगा दिया ताकि हमारा जो स्पीकर का कनेक्टर है वो एज इट इज़ लगा रहे। सब चीज़ें बिल्कुल सही हैं, बिल्कुल परफेक्ट चल रहा है। साथ में यहाँ पे मैंने एक छोटा सा सर्किट बनाया है। पहला एक डायोड लगाया, दूसरा एक कैपेसिटर लगाया, यानी कि जो भी हमारा ये बोर्ड वर्क करे, इसको कभी भी पावर की कोई कमी ना हो। इन केस अगर उसको थोड़ा बहुत डिस्टॉर्शन आए भी, बैक साइड से कुछ पावर लॉस भी हो, तो वो उसको ये कैपेसिटर कवर कर ले। बाकी इस चीज़ के बारे में आपका कोई डाउट या सजेशन हो तो कमेंट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।